गुड मॉर्निंग ऑल माई डियर स्टूडेंट्स, आई वेलकम ऑल माई डियर स्टूडेंट्स इन द इंग्लिश ऑनलाइन लेक्चर. सो स्टूडेंट्स, इन आर टूडेज ऑनलाइन लेक्चर वी आर गोइंग टू लर्न सब्जेक्ट इंग्लिश ऑफ स्टैंडर्ड सेकेंड. माई सेल्फ मिस पूजा, आई एम गोइंग टू टीच यू द सब्जेक्ट इंग्लिश ऑफ Standard 2nd. So students, let us begin learning English. Standard 2nd subject English. Students, for learning English, I request all the students to open your English Bal Bharati textbook and also to open your Navjeevan term book, your combined book number 3, and to carry a pencil with you. Today we are going to learn unit 3, a new lesson, that is lesson number 3.4, story time, Nina's dream. So students, from our textbook, let us learn the lesson. Students, open your English Bal Bharati textbook. Are you all ready, students, with your textbook? So let us begin with our today's lesson, lesson number 3.4. Lesson number 3.4, unit 3, story time, Nina's dream. So students, open your page number 38 of your textbook. Students, this is a story time lesson 3.4. The story is about a little girl whose name is Nina, Nina's dream. Let me discuss you the short introduction of the lesson 3.4. Then I am going to explain you the lesson in English as well as in Hindi, both the languages. So students, pay attention carefully in your textbook to the words that I am reading and explaining and telling you about, as this lesson is very important for your exams. As in this lesson, the lesson is little bigger and there are many questions asked and based on this lesson story time. So students, let us begin. Unit 3, lesson number 3.4, story time, Nina's dream. So students, basically in this lesson story time, as the name of the lesson itself is story time, Nina's dream. Now Nina is a little girl in the story, in the lesson. Dream means she is thinking of something that is still yet to happen. So that is a dream. Bacho, story time is story mein Nina's dream. Nina is a girl. Nina ke bare mein is story mein bataya gaya hai. Nina ek ladki hai jo ki dream yani sapna dekh rahi hai. To is lesson mein hum wo sari cheeze padhenge jo Nina ne सपने देखे हैं, ड्रीम देखी है. तो इस लेसन में नीनास ड्रीम, हम इस स्टोरी में नीना की सारी ड्रीम्स देखेंगे, सारे सपनों को एक एक देखेंगे कि नीना ने कौन कौन से सपने देखे हैं और किस तरीके से वो उसे पूरा करना चाहती है. सो स्टूडेंट्स, हैव यू ऑल अंडरस्टूड द लेसन्स इम्पोर्टेंस? बच्चों, आपको ये समझ में आया होगा कि इस लेसन
का नाम स्टोरी टाइम। इसमें इन शॉर्ट इस लेसन में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, लेट अस बिगिन लर्निंग नीनास ड्रीम। पेज नंबर 38। स्टूडेंट्स, जस्ट पॉइंट अ पेंसिल इन योर टेक्स्ट बुक वाइल आई एम रीडिंग एंड एक्सप्लेनिंग यू द चैप्टर। ओके स्टूडेंट्स, द लेसन। बच्चों, आपको आपकी पेंसिल आपके टेक्स्ट बुक में रखना है और इस वीडियो को ध्यान से सुनना है। इस लेसन में मैं आपको स्टोरी समझाऊंगी और लास्ट में आखिरी में कुछ क्वेश्चंस पूछने वाली हूँ, तो आप ध्यान से इस लेसन को सुनो और समझो। लिसन एंड रिपीट। Nina was a little girl. Nina is a little girl, students. Little means she is small. Her age is below 10 years. So, she is named little girl. बच्चो, little याने छोटी लड़की है Nina. आप देख सकते हो picture में. Nina was a little girl. लिटिल गर्ल का मतलब जिसकी उम्र 10 साल के नीचे हो, जैसे कि 7 इयर्स 8 इयर्स, तो उसे कहते हैं लिटिल गर्ल। सो नीना एक लड़की है छोटी सी। शी लिव्ड इन अ स्मॉल विलेज नियर देवीगढ़ इन कोंकण। शी लिव्ड इन अ स्मॉल विलेज। Nina lived in a small village. Everyone know village? A small town with a group of houses. That is called as village. Okay, students? So, she used to live in a small village near Divegar in Konkan. Her village is in Divegar in Konkan. Konkan is a place, district, as you all know. बच्चो, Nina एक छोटे से गांव में रहती है। उस गांव में near देवेगर in Konkan, गांव का नाम है देवेगर in Konkan. Konkan में एक छोटे से गांव में Nina रहती है। Her parents worked in the field. Her village was near the sea. उसके पेरेंट्स, नीना के पेरेंट्स खेती में काम करते थे और नीना का जो घर था गांव में वो समंदर के किनारे था। हर पेरेंट्स वर्कड इन द फील्ड। नीनास पेरेंट यूज टू वर्क इन द फार्म इन द फील्ड। दे यूज टू डू फार्मिंग। हर विलेज वॉज नियर द सी। हर विलेज वॉज सिचुएटेड नियर द सी। बच्चों, तो नीना का जो गांव था, घर था, वो समंदर के किनारे था और उसके पेरेंट्स, मदर और फादर, खेती में गांव में काम करते थे। हर ब्रदर वेंट टू द ग्रासलैंड टू ग्रेज देयर कैटल। ब्रदर यानि भाई। तो नीना का जो भाई था बच्चों, वो ग्रासलैंड, ग्रासलैंड हम किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? ग्रासलैंड, अ लार्ज ओपन एरिया कवर्ड विथ ग्रास। खुली हुई जगह जो घासों से पूरी भरी हुई हो उसे हम कहते हैं ग्रासलैंड। आप देख सकते हो जब आप गांव जाते हो तो खुली हुई जगह रहती है, ये सुनो बच्चों, जहां पर खेती होती है, घासें होती है, जहां घर नहीं होते, सिर्फ घास घास आपको दिखती है, उसे कहते हैं ग्रास लैंड। टू ग्रेस देयर कैटल। तो नीना का जो भाई था वो ग्रास लैंड यानि घासों में कैटल, कैटल यानि गाय भैंसों को चराने के लिए वहाँ पर जाता था। हर ब्रदर वेंट टू द ग्रास लैंड टू ग्रेस द कैटल। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ग्रेस? ग्रेस मीन्स टू फीड ऑन ग्रोइंग ग्रास। ओके स्टूडेंट्स, टू फील्ड ऑन
growing grass. Grace, GRAZE. Grace का मतलब है कि घास जो होती है उसे गाय भैंस को वो वहाँ पर उनको चारा खिलाने के लिए ग्रेस यानी फीडिंग, उनको चारा खाने के लिए वहाँ पर कुछ समय छोड़ता था. कैटल यानि गाय भैंस जो कि गांव में पाले जाते हैं घर पर और जो कि हमें दूध या मिल्क या मीट देते हैं उन्हें कहते हैं कैटल. तो उसका भाई ग्रासलैंड में गाय और भैंसों को लेकर खेतों की तरफ उन्हें चारा खिलाने लेकर जाता था. सो स्टूडेंट्स, हैव यू ऑल अंडरस्टूड टिल ईयर? ओके, नाउ द ओल्डर गर्ल्स फ्रॉम हर लेन वेंट टू ब्रिंग फायर वुड फ्रॉम द फॉरेस्ट. ओल्डर गर्ल्स वेर देर इन हर विलेज, दे यूज टू गो इन द फॉरेस्ट टू ब्रिंग फायर वुड फॉर कुकिंग. ओके स्टूडेंट्स, अब नीना के गांव में कुछ लड़कियां थी जो कि नीना से उम्र में बड़ी थी. वो जंगलों की तरफ जाती थी लकड़ियां लाने. उन्हें लकड़ियों की ज़रूरत पड़ती थी गांव में खाना रसोई बनाने के लिए, खाना पकाने के लिए. तो कुछ गांव की लड़कियां जो नीना से बड़ी थी उम्र में, वो लकड़ियां लाने जंगलों की तरफ जाती थी. नीना सैट अंडर अ मैंगो ट्री एंड वॉच्ड द बर्ड्स, बटरफ्लाइज एंड क्लाउड्स. नीना, यू कैन सी इन द पिक्चर द गर्ल नीना. बच्चों आप पिक्चर में देख सकते हो नीना गर्ल है और वहाँ पर एक ट्री का पिक्चर दिखाया गया है. तो नीना एक आम के पेड़ के नीचे बैठती है और वहाँ पर वो कुछ बर्ड्स यानि कुछ पंछियों को देखती है. बर्ड्स को, बटरफ्लाइज को, तितलियों को और बादलों को कुछ टाइम तक बैठकर देखती है. शी टू वांटेड टू फ्लाई लाइक देम. वो मन में सोचती है कि काश मैं भी उनकी तरह उड़ पाती. पक्षियों की तरह क्या मैं उड़ पाती, तितलियों की तरह मैं उड़ पाती, काश ऐसा होता. सो स्टूडेंट्स, नीना इज नाउ ड्रीमिंग दैट शी wanted to fly like the birds, butterflies, okay, in the clouds. When she saw fishes in the sea, she wanted to swim. When she saw the sea, she wanted to cross it and see what is there on the other side. When she saw fishes in the sea, Nina ne jab मछलियों को समंदर में देखा तो वो सोचने लगी कि काश मैं मछलियों की तरह समंदर में तैर पाती. बच्चों आप जैसे स्टोरी में मैंने बताया कि उसका घर समंदर के यहाँ पे नज़दीक था, समंदर के नज़दीक था. एज़ आई इन्फॉर्म्ड यू ऑल दैट द विलेज वॉज नियर द सी. व्हेन शी सॉ फिशेस इन द सी, शी वॉन्टेड टू स्विम. जब वो समंदर में फिशेस मछलियों को देखने लगी तो उनकी तरह वो सपना देखने लगी कि काश मैं इनकी तरह तैर पाती पानी में. सो स्टूडेंट्स, नाउ शी इज ओनली जस्ट ड्रीमिंग दैट शी वांटेड टू स्विम लाइक अ फिश. व्हेन शी सॉ द सी, शी वांटेड टू क्रॉस इट एंड सी व्हाट इज देयर ऑन द अदर साइड. अब जब वो समंदर को ध्यान से देखती है तो उसे लगता है कि काश मैं इसे इस समंदर को पार करके उस पार जाती और देखती समंदर के अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं. नाउ शी इज ड्रीमिंग दैट शी वांटेड टू क्रॉस द सी एंड शी वांटेड टू गो ऑन द अदर साइड. ओके, सो शी इज ड्रीमिंग. सो स्टूडेंट्स, have you all understood what is the dream of Nina? She is thinking to fly like birds, butterflies in the sky, in the clouds, and then she is dreaming to swim like fishes in the sea, and she want to cross the sea. These are the dreams of Nina. Now
In the next part, let us see what happened in the story. After dinner, when everyone slept in the front yard, she saw the moon, the stars and wanted to touch them. बच्चों अब रात को डिनर हम कब करते हैं? डिनर यानि रात के खाने को हम डिनर कहते हैं. डिनर जब आप रात को बच्चों खाना खाते हो उसे कहते हैं डिनर. आफ्टर डिनर व्हेन एवरीवन स्लेप्ट इन द फ्रंट यार्ड, गांव में जब खाना खाने के बाद जब सभी सो गए, रात का टाइम था, तब नीना सोचने लगी कि काश मैं मून यानि चंदा और तारों की तरह क्या मैं उसे छू पाती, ऊपर जाती और उसे टच कर पाती. नाउ शी इज ड्रीमिंग टू टच द मून द स्टार्स. व्हेन हर मदर हर्ड हर विशेस, शी स्माइल्ड एंड सेड, गर्ल्स कैन नॉट डू ऑल दीज थिंग्स. जब नीना के मम्मी ने इन सारी नीना की विशेस यानी सारे सपनों को जब सुना तो वो हंस कर बोली कि लड़कियां ये सारे कुछ सपने नहीं पूरा कर पाएगी. व्हेन हर मदर हर्ड हर विशेस, नीना व्हेन टोल्ड हर मदर, व्हेन हर मदर हर्ड ऑल द विशेस, शी स्माइल्ड एंड सेड, गर्ल्स कैन नॉट डू ऑल दीज थिंग्स. मदर सेड गर्ल्स कांट डू ऑल दीज थिंग्स. नीना फेल्ट विल माय विशेस एवर कम ट्रू. नीना अब सोचने लगी क्या मेरे सपने पूरे होंगे, क्या जो मैंने सपने देखे वो कभी पूरे हो पाएंगे. अब छोटी सी लड़की नीना ये सारे सपनों को पूरा होना देखना चाहती है. ओके स्टूडेंट्स, नाउ लेट अस सी. वन डे अ स्मार्ट लेडी केम टू देयर विलेज. शी हैड अ बैग, सम बुक्स एंड अ पर्स ऑन हर शोल्डर. एक दिन एक गांव में स्मार्ट लेडी, एक औरत आती है, एक महिला आती है. आप देख सकते हो पिक्चर में एक स्मार्ट लेडी आई है गांव में और छोटी सी नीना उसे कुछ बता रही है. लेडी यानि वुमेन, एक महिला एक औरत गांव में आई है और आप देख सकते हो शी हैड अ बैग. वो लेडी के पास बैग है, कुछ किताबें हैं, सम बुक्स एंड अ पर्स ऑन हर शोल्डर, और कंधे पे पर्स है. नीना रैन टू हर एंड आस्क्ड, हु आर यू, आर यू गोइंग टू लिव इन आर विलेज. नीना दौड़कर उस लेडी के पास जाती है. आप देखो फोटो में बच्चों दिखाया है, नीना दौड़कर उस लेडी के पास जाकर पूछती है कि आप कौन हो, हु आर यू, आर यू गोइंग टू लिव इन आर विलेज, क्या आप हमारे गांव में रहने वाली हो. कौन पूछता है स्टूडेंट्स, हु इज आस्किंग, नीना इज आस्किंग टू द स्मार्ट लेडी. ओके स्टूडेंट्स, यस, नाउ ओपन योर पेज नंबर 39. कंटिन्यू वी आर गोइंग टू डू ऑन पेज नंबर 39. बच्चों पेज नंबर 39. द लेडी स्माइल्ड एंड सेड, यस आई एम ऋतुजा. जो लेडी गांव में आई रहती है वो नीना को हंस कर स्माइल कहकर बोलती है कि यस मैं यहीं पर रहने वाली हूँ और मेरा नाम है ऋतुजा. आई एम ऋतुजा. आई एम गोइंग टू लिव इन योर विलेज, मैं तुम्हारे ही गांव में रहने आई हूँ. वी आर गोइंग टू स्टार्ट एन एक्टिविटी सेंटर यर फॉर द लिटिल गर्ल्स लाइक यू. वो स्मार्ट लेडी, बच्चों जो लेडी जो औरत आई है गांव में, वो कहती है कि मैं आपके ही गांव में रहने वाली हूँ, मेरा नाम ऋतुजा है और हम गांव में एक्टिविटी सेंटर खोलने वाले हैं छोटी लड़कियों के लिए. तो बच्चों एक्टिविटी सेंटर क्या है? एक्टिविटी सेंटर यानि जहाँ पर इकट्ठा लोग आए, जहाँ पे काम करे उसे कहते हैं एक्टिविटी सेंटर. एक्टिविटी सेंटर इज अ प्लेस वेयर पीपल कम टू डू अ पर्टिकुलर एक्टिविटी. जहाँ पर लोग इकट्ठा होते हैं कुछ एक्टिविटी को पूरा करने के लिए, कुछ काम को पूरा करने के लिए, उसे कहते हैं एक्टिविटी सेंटर. तो गांव में वो एक्टिविटी सेंटर छोटे लड़कियों के लिए
चालू करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए आई थी. कौन आई थी स्टूडेंट्स? हु हैड कम इन द विलेज? अ स्मार्ट लेडी हुज नेम इज ऋतुजा. ओके. आई ऑल्सो लिव्ड एंड वेंट टू स्कूल इन अ स्मॉल विलेज लाइक दिस. नाउ शी इज टेलिंग आई ऑल्सो लिव्ड एंड वेंट टू स्कूल इन स्मॉल विलेज लाइक दिस. अब ऋतुजा जो मैडम है वो कह रही है कि आई ऑल्सो लिव्ड एंड वेंट टू अ स्कूल, मैं भी ऐसे ही रही हूँ और स्कूल में, मैं भी इसी तरीके से स्कूल में जाती थी और स्मॉल विलेज में काम करती थी. नीना वॉज हैप्पी, शी हेल्ड ऋतुजाज हैंड एंड टुक हर होम. अब नीना ये जानकर बहुत ही खुश हुई कि जो मैडम, जो लेडी उनके गांव में आई है जिनका नाम ऋतुजा है, वो यहीं पर रहने वाली है और हम लोग के लिए एक्टिविटी सेंटर छोटे लड़कियों के लिए चालू करने वाली है. तो नीना ऋतुजा मैडम का हाथ पकड़कर अपने घर उनको लेकर जाती है. शी ऑफर्ड हर सम टी एंड लड्डूस. घर जाकर नीना ऋतुजा को चाय और कुछ लड्डू सर्व करती है, चाय पिलाती है और नाश्ते में कुछ लड्डू देती है. ऋतुजा सेड थैंक यू नीना, आई एम अ पायलट. ऋतुजा जो लेडी है जो आई हुई है गांव में, ऋतुजा वो कहती है नीना से थैंक यू. द लेडी ऋतुजा इज सेइंग थैंक यू टू नीना एज शी हैड सर्व्ड टी एंड लड्डूस. नाउ द लेडी इज टेलिंग आई एम अ पायलट. अब जो महिला है ऋतुजा, जो लेडी है वो बता रही है कि मैं पायलट हूँ. नाउ स्टूडेंट्स, हु इज द पायलट? कैन यू ऑल टेल मी हु इज द पायलट? अ पर्सन हु फ्लाइज एन एयरक्राफ्ट इज कॉल्ड एज पायलट. बच्चों पायलट यानी जो प्लेन चलाते हैं, एयरक्राफ्ट चलाते हैं, उसे कहते हैं पायलट. तो ऋतुजा जो स्मार्ट लेडी है वो बता रही है कि मैं पायलट रह चुकी हूँ. बट आई हैव लेफ्ट द जॉब बिकॉज आई वॉन्ट टू टीच डिफरेंट थिंग्स टू द लिटिल गर्ल्स फ्रॉम विलेजेस. बट ऋतुजा ने कहा कि मैं अब पायलट का जॉब यानी नौकरी छोड़ चुकी हूँ, अब मैं गाँव में छोटी लड़कियों के लिए कुछ नई नई चीज़ों को पढ़ाने के लिए, बताने के लिए मैं आई हूँ और ये इस काम को मैं कर रही हूँ. अ पायलट रियली? नीना वॉज जम्पिंग विथ जॉय. नाउ नीना इज सेइंग अ पायलट रियली. नाउ शी इज वंडरिंग दैट द लेडी इज अ पायलट. शी इज वेरी हैप्पी and she is jumping with joy. You can see in the picture, Nina is jumping with joy. बच्चों अब नीना ये जानकर खुश हो गई है कि जो ऋतुजा मैडम है, जो आई है लेडी, वो पायलट है. See mother, girls can fly. अब वो अपनी मम्मी को कह रही है. कौन कह रही है students? नीना. Nina is saying to her mother, गर्ल्स कैन फ्लाई. अब वो अपनी मम्मी से कह रही है कि मम्मी देखो, लड़कियाँ छोटी उड़ सकती है. गर्ल्स कैन फ्लाई. सो स्टूडेंट्स, हैव यू ऑल अंडरस्टूड द मीनिंग गर्ल्स कैन फ्लाई? बच्चों गर्ल्स कैन फ्लाई मीन्स उस तरीके से उड़ना नहीं, गर्ल्स के पास विंग्स होती है नहीं. फ्लाई मीन्स गर्ल्स कैन ऑल्सो बिकम अ पायलट. ओके. ऋतुजा स्माइल्ड एंड सेड दे कैन सेल अक्रॉस द ओशन टू. अब जो ऋतुजा है पायलट, जो है जो लेडी है ऋतुजा पायलट, अब वो हंस कर बोलती है हाँ ये भी पॉसिबल है और लड़कियाँ इवन दे कैन सेल अक्रॉस द ओशन टू. सेल यानि लड़कियाँ शिप भी चला सकती है समंदर में, ओशन में वो कैप्टन भी बन सकती है. मदर टू वॉज वेरी हैप्पी. अब नीना की मदर ये सारी चीज़ें जानकर बहुत ही खुश होती है. नीनास मदर वॉज वेरी हैप्पी हियरिंग ऑल दिस थिंग्स. नीना रैन आउट टू टेल एवरी वन अबाउट द न्यू एक्टिविटी सेंटर.
अब नीना इतनी खुश हो जाती है कि वो बाहर जाकर सभी को बोलने जाती है कि हमारे गांव में नया एक्टिविटी सेंटर खुलने वाला है गर्ल्स के लिए, तो बहुत ही खुश होती है। सो स्टूडेंट्स, हैव यू ऑल अंडरस्टूड द लेसन? सो यर द लेसन एंड्स ओवर यर। यू कैन सी दैट विच ऑल ड्रीम्स नीना हैड सीन? Nina had seen the dreams to fly like birds, butterflies, then to swim like a fish, to touch the fish in the sea, to swim like a fish, to sail in the sea. Yes or no? Yes. So these all dreams Nina had seen. And a madam who comes in the village, a smart lady, whose name is Rutuja, who comes in the village and who starts an activity center in the village for girls. And she is a pilot in the lesson, and she tells that girls can fly, even girls can sail across the ocean too. Okay, so this was Nina's dream. Now students, open your page number 39. Question number A, complete the following sentence by using the words and phrases given in the box. Students, आपको आपके हैंड में एक पेंसिल रखना है। अब हम इसके आंसर टेक्सबुक में पेज नंबर 39 पर कंप्लीट करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, कीप अ पेंसिल इन योर हैंड। फर्स्ट फिल इन द ब्लैंक्स। नीना वॉज अ लिटिल गर्ल। Write the answer, a little little, little girl, girl. Nina was a little girl. Second one, Nina lived in a village. Where she lived? She lived in a village. Second answer, village, village. Third one, her parents worked in the field. उसके पेरेंट्स कहाँ काम करते थे? फील्ड यानी खेती में। थर्ड आंसर इज फील्ड, FIELD, फील्ड। फोर्थ वन, हर ब्रदर वेंट टू द ग्रास लैंड टू ग्रेस देयर कैटल। उसका भाई खेतों में क्या कहाँ जाता था? कैटल्स यानी गाय भैंसों को चारा खिलाने लेके जाता था। टू ग्रेस देयर कैटल, TOGRAZE, graze, THEIR, their cattle, CATTLE, cattle. Fifth answer, the older girls went to the forest to bring firewood. जो लड़कियाँ थी वो जंगल में क्या लाने जाती थी? लकड़ियाँ, firewood. TOBRING, bring, FIRE, fire, WOOD, wood, firewood. Sixth one, one day a dash came to their village. एक दिन हमारे गांव में कौन आती है? स्मार्ट लेडी। सिक्स्थ आंसर इज SMART, स्मार्ट, LADY, लेडी, स्मार्ट लेडी। सेवेंथ वन, द स्मार्ट लेडी वॉज अ डैश। स्मार्ट लेडी जो गांव में आती है कौन रहती है? वो पायलट, PILOT, पायलट। Now question number B, find the opposite words of the following from the story. Here are some opposite words, far, near, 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 back, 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 FRONT, front, back, front, far याने दूर, near याने नजदीक, back याने पीछे, front याने आगे, younger, YOUNGER, younger याने जवान, older याने बूढ़ा, big, small, BIG, big, SMALL, small, big याने बड़ा, small याने छोटा, false, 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 TRUE, true, false याने झूठ, true याने सच, sad, SAD, sad याने दुखी, HAPPY, happy याने खुश। Now open page number 40, 4040. Page number 40, match the statement with the picture. Now you can see there is the matching
Four pictures are given and sentence are given. You have to match. First one is Nina wanted to cross it. बच्चो, नीना को क्या क्रॉस करना था? नीना को समंदर क्रॉस करना था. तो आप थर्ड पिक्चर पर मैचिंग करोगे, सी की तरफ मैचिंग करोगे. सी जो दिया है थर्ड पिक्चर वहाँ. सेकेंड सेंटेंस, नीना वॉन्टेड टू टच इट. नीना उसे छूना चाहती थी. कौन सी चीज़ थी? मून. मून और स्टार्स. यस और नो बच्चों? यस. सो मैच इट ऑन द मून. थर्ड सेंटेंस, नीना वॉन्टेड टू स्विम. वो तैरना चाहती थी मछलियों की तरह. सेकेंड पिक्चर यू आर गोइंग टू मैच द थर्ड सेंटेंस. एंड द लास्ट, नीना वॉन्टेड टू फ्लाई. वो उड़ना चाहती थी बर्ड्स की तरह. सो यू आर गोइंग टू मैच ऑन द बर्ड्स. नाउ क्वेश्चन नंबर डी, री राइट द सेंटेंस यूजिंग कैपिटल लेटर्स, फुल स्टॉप्स एंड क्वेश्चन मार्क. यू आर गोइंग टू यूज द फर्स्ट लेटर कैपिटल एट द एंड, फुल स्टॉप एंड कॉमा. You are going to use question marks in your question, okay? So, Nina was a little girl. First letter N capital, last full stop. Will my wishes ever come true? W capital at the last full stop. I am going to live in your village. I capital at the end, after village full stop. I am a pilot. I capital, pilot P capital and last full stop. Fifth one, who are you? W capital, who are you? Question mark is there, student, because your question is asked. Who are you? So at the end, in the fifth sentence, you are going to put a question mark. Sixth one, Nina was happy. N, Nina is a name. N is capital and the last full stop. Okay? So here we have completed our lesson, Nina's dream. Students, in your homework, you are going to read the story, read the lesson, and also you are going to write the dictation word that I am going to give you in the notebook of this lesson, story time. Read the lesson 3 times, 2 times at your home. Okay, this is your homework. So students, stay connected for the next online lecture, and I wish all the best students for your 5th practice test that is going to start from Monday. बच्चो, जैसे आप जानते हो कि आपका 5th practice test 10 marks का Monday को होने वाला है, तो उसके लिए all the best, study well, stay connected, stay safe for the next online lecture. Thank you.